you got to be somewhere else. यहाँ लगा ले, वहाँ सामने लगा ले, यहाँ लगा ले, क्योंकि यहाँ एम फाइव वाले भी आएंगे, और भी आएंगे। صفتہی حد محدود ولا نقط موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرتہی ونشر الرياح برحمتہی ووتد بالصخور میدان ارضہی جلت عظمت والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيدنا الممجد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم برهان من ربكم
وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا صلوات عزیزان محترم اداداران سید الشہداء ماتم داران مظلوم کربلا آپ کی مسلسل توجہات پر آپ کا شکر گزار ہوں ماشاءاللہ آپ جس جذبہ ایمانی کے ساتھ جس جوش عداداری و عقیدت کے ساتھ ان مجالس ادا میں شرکت کر رہے ہیں اس کی جزا یقیناً آپ کو بارگاہ معصومین سے عطا ہوگی. معصوم اور معجزہ ہمارا عنوان گفتگو ہے. پانچویں تقریر آپ کی نظر ہے اور ان مجالس میں ہم بتدریج آپ کی سماعتوں کے سہارے آگے بڑھتے ہوئے معصوم کی تعریف اور معصوم کے فضائل بیان کرتے ہوئے جس بات پر سب سے زیادہ زور دے رہے ہیں وہ یہ کہ ملت مسلمہ کے لیے نہایت ضروری ہے کہ وہ عقیدہ معصوم پر یقین کامل رکھے, اس لیے کہ سنت الہی کبھی تبدیل نہیں ہوتی, قانون قدرت کبھی بدلتا نہیں. لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اور تم اللہ کے قوانین میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے. اللہ کا قانون بدلتا نہیں ہے, اللہ کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, اس لیے کہ اس کا قانون نقص علم کی بنیاد پر نہیں ہوتا, کمال علم کی بنیاد پر ہوتا ہے. اور جو قوانین بھی کمال علم کی بنیاد سے ہوں وہ کبھی تبدیل نہیں ہوا کرتے. جب اس نے یہ سنت قائم کر دی, جب اس نے یہ قانون بنا دیا کہ ہم جسے ہادی بنائیں گے اسے معصوم بنائیں گے, جسے معصوم بنائیں گے اسے صاحب اعجاز قرار دیں گے, تاکہ دنیا کی ساری قوتیں مل کر بھی اگر اس کی عصمت اور اس کی ہدایت کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جائیں تو وہ اپنی قوت عصمت سے اور اپنی قوت اعجاز سے ان باطل قوتوں کے سر جھکا کر حق کو غالب کر دے. صلوات ہے محمد علیہ. یہ ہے خلاصہ ہماری ان تقاریر کا جو آپ کی سماعتوں کی نظر کی گئی. عزیزان محترم, کل ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں 14 مقامات پر معصوم کی تعریف کی گئی, 14 آیتیں معصوم کے لیے, اور 14 ہی الحمدللہ ہمارے معصوم ہیں. قرآن مجید میں 26 مقامات پر معجزے کا تذکرہ کیا گیا, 26 مقامات پر 21 سورتوں میں. توجہ ہے, لفظ معجزہ اپنے مختلف معنی میں ایک ہی اہمیت کے ساتھ 26 مقامات پر 21 سورتوں میں. اور یہ بھی عجیب اتفاق ہے کہ 26 معجزوں کا ذکر ہے 21 سورتوں میں. معجزے 26 ہیں, اور جن انبیاء کا نام قرآن میں لیا گیا یا جن کے طرف نشاندہی کی گئی وہ بھی یا 26 ہیں یا 28 ہیں. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. یہ ہے وہ خلاصہ. تو جس معجزے پر قدرت نے اتنی زیادہ گفتگو فرمائی ہو, جس علم پر اور جس عقیدے کو پہچنوانے کے لیے پہنچانے کے لیے اللہ نے اس قدر شدت اختیار فرمائی ہو, کیا ملت مسلمہ پر یہ واجب نہیں ہے کہ اس شدت کو محسوس کریں, اس کیفیت کو پہچانے کہ معصوم کے انکار کرنے سے اور معجزے کے انکار کرنے سے نہ ہدایت باقی رہتی ہے نہ شریعت باقی رہتی ہے. ہدایت بھی باقی ہے تو وجود معصوم سے ہے, اور شریعت بھی باقی ہے تو وجود معصوم سے ہے, اس کے علاوہ کوئی ذریعہ نہیں ہے. عزیزان محترم, معصوم موجود ہے تو ہدایت ہے. اب توجہ آپ کی, معصوم موجود ہے تو ہدایت ہے, معجزہ موجود ہے تو ہدایت ہے. ساری ملت مسلمہ متفقہ طور پر تسلیم کرتی ہے کہ قرآن معجزہ ہے, قرآن مجید کی ایک ایک آیت معجزہ ہے,
قرآن مجید کا ایک ایک حرف معجزہ ہے, قرآن پیغمبر خاتم النبیین کا معجزہ ہے, سرکار ختمی مرتبت پر یہ نازل بھی ہوا تو بطور معجزہ نازل ہوا. اللہ اللہ, نہیں ایسے تو نہیں نا دوستو, ذرا سی آپ کو توجہ فرمانا پڑے گی. قرآن قلب پیغمبر پر نازل بھی ہوا تو بطور معجزہ نازل ہوا. ہم نے کل عرض کیا تھا کہ جس زمانے میں جیسی کیفیت رہی ویسا معجزہ عطا کیا. لوہے کی ضرورت ہے وہ معجزہ عطا کیا, جادو کی ضرورت ہے عصا کا معجزہ عطا کیا, مسیحائی کی ضرورت ہے عیسیٰ کو معجزہ عطا کیا. جیسے جیسے زمانے رہے, جن جن باطل قوتوں کی قوت اور طاقت رہی, ویسے ویسے خدا بند عالم نے معجزے عطا کیے اپنے حادیان برحق کو, اپنے معصومین کو اسی اعتبار سے معجزے عطا کیے. لیکن جب سرکار ختمی مرتبہ تشریف لائے, بڑی توجہ اعزاز محترم, جب سرکار ختمی مرتبہ تشریف لائے تو وہ دور عرب میں نہ جادوگری کا دور تھا, نہ مسیحائی کا دور تھا, نہ اصلاح سازی کا دور تھا. عرب کے قبائل اس زمانے میں دو ہی چیزوں پر ناز کیا کرتے تھے, دو ہی باتوں پر فخر کیا کرتے تھے. عربوں کو اپنے علم اور اپنے خطابت, اپنی فصاحت, اپنی بلاغت پر ناز تھا, یا اپنی تلوار پر ناز تھا. عرب سمجھتے تھے ہم سے بڑا تلوار کا دھنی کوئی نہیں ہے, عرب سمجھتے تھے کہ ہم سے بڑا تقریر کرنے والا کوئی نہیں ہے, باقی سب گونگے ہیں, سارا عجم گونگا ہے, صرف عربوں کے پاس زبان ہے, یہی بولنا چاہتے ہیں, فصیح بھی یہی ہے, بلیغ بھی یہی ہے, شاعر بھی انہی میں تھے, سب مولکات کے ادب بھی انہی کے پاس ہیں, عربک لٹریچر ان کے پاس تھا. اب آپ اندازہ کیجئے اتنے پڑھے لکھے تھے یہ سارے عرب کہ ان سارے عربوں میں سب سے پڑھے لکھے کا نام ابو جہل تھا. ارے توجہ توجہ توجہ, ذرا اندازہ تو فرمائیے, مل کر درود بھیج لینا محمد والے محمد. یہ سارے عرب اتنے پڑھے لکھے تھے, اتنے پڑھے, ذرا علم کا معیار تو دیکھیں, جن کا سب سے زیادہ پڑھا لکھا آدمی ابو جہل ہو, ان کا سب سے کم پڑھا لکھا آدمی کیا ہوگا؟ توجہ ہے آپ کی؟ سب سے زیادہ پڑھا لکھا آدمی ابو جہل کہلاتا تھا. یہ ان کے قصیدے خانہ کعبہ کے دروازے پر لٹکائے جاتے تھے, اور پھر ان قصیدوں کا کمپٹیشن ہوا کرتا تھا, مقابلہ ہوا کرتا تھا, اس میں سے بہترین فصاحت و بلاغت کا جو مجموعہ ہوتا تھا قصیدہ, اس کا انتخاب کیا جاتا تھا. انتخاب کرنے کے بعد سال بھر تک اس قصیدے کی پوجا کی جاتی تھی, اس قصیدے کی پرستش کی جاتی تھی. یہ عالم تھا وہاں کے علم کا اور علمی ذوق کا, وہاں کی فصاحتوں کا, وہاں کی بلاغتوں کا. تو یہ دور مسیحائی کا نہیں تھا, جادوگری کا نہیں تھا, اسلحہ سازی کا نہیں تھا, جنوں کا نہیں تھا. دور تھا یا تو تلوار کا دور تھا یا زبان کا دور تھا. تو پیغمبر اسلام کو خداوند عالم نے اپنے اس انبیاء و مرسلین کے وارث نبی کو, جہاں سارے انبیوں کے معجزوں کا خلاصہ عطا کیا, وہاں ان دونوں باطل قوتوں کے توڑ کے لیے دو معجزے عطا کیے. عربوں کے خطاب کے جواب میں قرآن جیسی کتاب بھیجی, عربوں کی تلوار کے جواب میں ذوالفقار جیسی تیغ بھیجی. یا علی یا علی, دیکھیں جس انداز سے معجزے آئے. عربوں کے خطاب کے جواب میں قرآن آیا, عربوں کی تلوار کے جواب میں ذوالفقار آئی. قرآن کیا کہتا ہوا آیا؟ قرآن چیلنج کرتا ہوا آیا, ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ. اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ قرآن کلام الہی نہیں ہے, اور تم سمجھتے ہو کہ یہ کسی بندے کا کلام ہے, تو تم بھی تو بہت بڑے شاعر ہو. سارے عرب والے مل کر اس قرآن کی ایک سورت کا جواب لے آؤ. توجہ, ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا, اگر تمہیں یہ ریب ہے, یہ شک ہے, یہ گمان ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے, تو تم سارے عرب والے مل کر اس قرآن کی ایک سورت کا جواب لے آؤ.
मैं आगे चल के बताऊंगा कि इसका जवाब वो ला सके या नहीं ला सके। अभी तो इस तमीज से जरा गुजर जाओ कि इस किताब का एक जवाब लेकर आओ और दूसरा मौजदा अजीजान मुहतरम जो तलवार की सूरत में नाजिल किया बातिल की कुव्वतों को तोड़ने के लिए, उनकी तलवारों की बाढ़ मोड़ने के लिए, तो वो भी बगैर किसी हवाले के नहीं भेजा। कुरान में आयत भी दी कि वानजलनल हदीदा फीह बासुन शदीद, और हमने एक ऐसा लोहा आसमान से नाजिल किया है जो काफिरों के लिए शदीद है। और जिब्रील, बस फर्क यह है, आज जब जिब्रील आयतें लेकर आते थे तो खामोशी से आते थे, जब अली की तलवार लेकर आए तो अर्श पर चिल्लाते हुए आए कि शाह मर्दा शेर यजदा कुव्वत परवरदिगार ला पता इल्ला अली ला सैफा इल्ला ज़ुल्फ़िकार। ये हुए हैं पैमाने, इस अंदाज से ऐलान करते हुए आए। जियो, बोला सलामत रखे या अली। मदद कहने वालों को अजीदान मुहतरम तवज्जो है ना आपकी, कुरान भेजा अरबों के खिताब के जवाब में, तलवार भेजी। और यही नहीं, मसला जिस पर हम मुसलसल गुफ्तगू कर रहे हैं वो ये कि ये जितने अंबियाए मासबक आए ये सब मेरे रसूल की पेशवाई के लिए आए, इनके लिए माहौल को तैयार करने के लिए आए, दुनिया को सजाने के लिए आए, ज़र्फ़े बशरियत में इतनी वसत पैदा करने के लिए आए कि जब ये बशीर और नज़ीर आए तो दुनिया इसके कलाम को समझ सके, इस काबिल हो जाए। अजीदान मुहतरम, मूसा आए महदूद सल्तनत लेकर, ईसा आए महदूद सल्तनतें और महदूद नबूवतें लेकर, सुलेमान आए, दाऊद आए, इसहाक आए, सारे अंबिया आए, सब पर हक हैं, सब पर हमारा ईमान है। हम कहते आ रहे हैं मुसलसल सब अलैहिस्सलाम हैं, इसलिए कि जो भी खुदा की जानिब से होगा उस पर हमारा ईमान होगा। हाँ नहीं नहीं, तवज्जो फरमाइए जुमले पर, जो भी खुदा की जानिब से होगा उस पर हमारा ईमान होगा। ये हमारा अकीदा है, हमारा ईमान है। जितने अंबिया आए सब बरहक हैं, लेकिन आखिर में वो आया जो अव्वल में था। अब बड़ी तवज्जो, आखिर में वो आया जो अव्वल में था। किस रास्ते से आया? मिनल मुरसलीन। रास्ता क्या है इसका, चैनल क्या है इसके आने का? सूरह यासीन में इरशाद हुआ, यासीन वल फुरकान अल हकीम इन्नका मिनल मुरसलीन, ए मेरे सैयदो सरदार तू मिनल मुरसलीन है, तुम मिनल मुरसलीन है, माजल्ला मिनल काफिरीन नहीं है, तो ये मुरसलीन से आया है, मुरसलीन से आया है। ए हाशिम को, ए अब्दुल मुत्तलिब को, ए अब्दे मनाफ को, ए अब्दुल मुत्तलिब को, ए अब्दुल्लाह को, ए अबू तालिब को, काफिर समझने वाले तारीख के मौरखों बाज आ जाओ, वरना इस कुरान की आयत की जद में आ जाओगे। ये मुरसलीन से आया है, तुम काफिरीन से आए हो। बड़ा अजीब फलसफा है, चैनल ये है, चैनल या अली या अली। वरना इस आयत की जद में बुलंद आवाज से सलवात भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद। जदाकल्ला, तवज्जो है ना अज़ीज़ान मुहतरम, ये सबसे आखिर में वो आया जो सबसे अव्वल में था, जो सबसे अव्वल था वो सबसे आखिर में आया। किस चैनल से आया? मुरसलीन के चैनल से आया, असराब ताहरा से आया, अरहाम मुताहरा की तरफ आया। कभी आदम की जमीन में चमका, कभी नूह को जिंदगी अता करता हुआ आया, कभी इब्राहिम को लिबास खुल्लत पहनाता हुआ आया, यूसुफ को हुस्न देता हुआ आया, याकूब को गिरिया देता हुआ आया, सुलेमान को सल्तनत अता करता हुआ आया, हर पहलू को रोशन करता हुआ आया, हर गोशे नबूवत को उजागर करता हुआ आया। जब पहुंचा सुलब इब्राहिम में तो अब्दियत नबूवत रिसालत खुल्लत इमाम अपने नुक्ते कमाल पर पहुंचकर इब्राहिम में जमा हो गई। हाँ अंदाजा तो फरमाए, सलावत भेजे आपको मैं आज करूं गिरा दू। देखेंगे अब इस जुमले पर मैं आजाद की पूरी तवज्जो चाहूंगा। अब जब इब्राहिम के सुल्ब में अभी तक एक है,
अभी तक एक है, बिला फसल है, जाहिरी फासला भी नहीं हुआ, सुल्ब भी नहीं बदला, इतना फासला भी मशीयत ने गवारा नहीं किया। अब आया, जब सुल्बे इब्राहिम में आया तो खुदा ने इब्राहिम को सारे कमाल अता कर दिए। इब्राहिम को क्या क्या कमाल अता किए, अब्द बनाया, नबी बनाया, रसूल बनाया, खलील बनाया, इमाम बनाया, अब्द बनाया, अब्द बनाया, नबी बनाया, रसूल बनाया, खलील बनाया, मगर जब इमाम बनाया तो कहा वैज़त तला इब्राहीम रब्बहु बिकलमातिन फतम्माहुन قال اني جعلك لله اماما قال ومن ذريتي قال لا ينال احد الظالمين। अल्लाह ने इम्तिहान लिया इब्राहीम का, और जब इब्राहीम इम्तिहान में 100% कामयाब हो गए तो इरशाद हुआ इन्नी جعلك لله اماما। सूरह मुबारक बकरा कुरान मजीद का पहला सूरह है, सूरह हम्द के बाद तवील तरीन सूरह है जिसमें इब्राहीम की इमामत का ऐलान किया गया। इब्राहिम हमने तुम्हें नास का इमाम बनाया। नहीं, मुझे सिर्फ आयत तो नहीं पढ़ना था, मुझे तो कुछ अर्ज करना था। इन्नी जायलों का लिलनास इमामा, हमने तुम्हें नास का इमाम मुकर्रर किया। कानून कुदरत का पता चल गया कि अब जब तक नास है तब तक इमाम है। अल्लाह अल्लाह, बहुत बड़ा मसला है अगर आप तवज्जो फरमा ले। जब तक नास है, जब तक नास है, आखिरी आदमी तक तवज्जो, पूरा जुमला मुकम्मल कर रहा हूं। अब जब तक जमीन और आसमान में नास है, नास है, तब तक मिन जानिब अल्लाह इमाम है और ज़ुर्रियत इब्राहिम में है। अब जो इमाम मासूम के कायल है वो नास है, जो इमाम के मुनकिर है वो सत्यानाश है। पैमाने फिर यू होंगे, ऐसे जी बुलंद तरीन सलावात हज़रत आदम बाबू। यहां अब्दियत भी आई, नबूवत भी आई, रिसालत भी आई, खुल्लत भी आई, इमामत भी आई। जब उसने इमामत पे इब्राहिम पहुंचे और मंजिले इमामत से मनसबे इमामत की बुलंदियों को देखा, फौरन तमन्ना की काला वबिन जुर्रियती काला ला जनालो हदे जालिमीन। आवाज़े कुदरत आई, इब्राहिम औलाद के लिए तमन्ना कर रहे हो कि ये इमामत तुम्हारी औलाद में भी जाए? यकीनन जाएगी, हमने तुम्हारी दुआ कबूल की, लेकिन जो जालिम होंगे वो इमाम नहीं हो सकते। जो जालिम हो वो इमाम नहीं हो सकता, जो जालिम हो वो इमाम नहीं हो सकता। याली याली, जो जालिम हो, ये कुरान का फैसला है, खुदा के लिए तवज्जो कीजिए, जो जालिम हो वो इमाम नहीं हो सकता, जो जालिम हो वो इमाम नहीं हो सकता, जो जालिम हो वो इमाम नहीं हो सकता, जो इमाम ना हो वो शहीद नहीं हो सकता, मर जाता है। ये है वो बुनियाद, ये है वो बुनियाद हकीकी जिस पर आप तवज्जो फरमाए। इसलिए कि तुम्हारी जरूरत में कोई जालिम होगा ही नहीं, और जो जालिम तुम्हारी जरूरत में होगा वो तुम्हारी जरूरत में नहीं होगा। हम तो जरूरत में रहने ही नहीं देते जालिम। सलावात भेजना मोहम्मद आ रहे हो, जरूरत को रहने का है ना। तो जालिम जो होंगे उन तक हमारा ये अहद नहीं पहुंचेगा, उन तक ये, आपने देखा इब्राहिम तक जब ये नूर अजल चलकर आया तो इब्राहिम अब्दियत के कमाल पर गए, नबूवत के कमाल पर गए, रिसालत की आखिरी मंजिल पर गए, कमाल ही कमाल तय करते गए। इब्राहिम की सैर कमाल है जो उन्हें मंजिल खुल्लत तक ले गई। सैर कमाल, सैरे कमाल है जो मंजिले खुल्लत तक ले गई। और बड़ी अजीब मुमासलत है इब्राहिम में और इब्राहिम के बेटे मोहम्मद में, बड़ी मुमासलत है। आप देखते जाएं, मासूम में मुमासलत होती है क्योंकि जिन्स एक होती है ना, नूर एक होता है ना। कितनी मुमासलत है अजीजान मोहतरम। जनाबे इब्राहिम, जनाबे इब्राहिम का चचा आजर, चचा बाप नहीं, इस तारीखी गलतफहमी को दूर करें मेरे सुनने वाले,
یہ تاریخ کے مورخ کو اب تک باپ اور چچا میں تمیز نہیں ہوئی, باپ اور چچا میں تمیز نہیں ہوئی. ہر نبی کے باپ کو اپنے باپ کے آئینے میں دیکھتے ہیں نا, توجہ ہے نا اذان محترم. مسئلہ یہ ہو گیا ہے, الجھن یہ ہو گئی ہے. یہ عجیب علماء اکرام کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں اذان محترم, یہ عجیب منزل فکر ہے. ابراہیم کے باپ آزر نہیں ہے, چچا ہے. ابراہیم کے باپ جناب تارق مومن ہیں, مومن تے حلیف ریخ ہے, آزر نہیں. علامہ اقبال جیسے پڑھے لکھے آدمی کو بھی غلط فہمی ہوئی, آپ ابراہیم پہ سر اور پدر آزر ہے, انہوں نے بھی یہ مسئلہ کہہ دیا. تو اب کیا آپ شکوہ کس سے کریں؟ اتنے پڑھے لکھے آدمیوں کو بھی جب اتنی تاریخی غلط فہمی ہو جائے تو پھر حشرات الارض سے تو شکوے کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہتی. تو جو ہے نا جان مسلم, تو جناب ابراہیم کی مماثلت پیغمبر دیکھیں. ابراہیم عبد بھی, نبی بھی, رسول بھی, خلیل بھی, امام بھی. ابراہیم کا چچا آدر, بت پرست بھی, بت فروش بھی, بت گھر بھی, بت بناتا بھی ہے, بت بیچتا بھی ہے, بتوں کو پوجتا بھی ہے, بت گھر بھی, بت فروش بھی, بت پرست بھی. چچا ادھر محمد عربی کا چچا ابو لہب, بت پرست بھی, بت فروش بھی, بت گھر بھی. بڑے عجیب منزل, بڑی عجیب منزل ہے. اب یہاں ایک جملہ کہنے جا رہا ہوں عزیز آل محترم, یہ عجیب منزل فکر ہے کہ ابراہیم کے چچا نے اذیتیں دی ابراہیم کو اور محمد کے چچا نے اذیتیں دینے کی کوششیں کی. وہ تو خدا نے انتظام کر دیا تھا اپنی امانت کا, ابو طالب جیسے چچا کی پناہ ہمیں رکھ کر. ابو طالب صلوات بھیجے نا محمد آل محمد کا, ابو طالب جیسے چچا کی پناہ میں رکھ کر احتمام. لیکن میں پھر وہی کہہ رہا ہوں, یہ ابراہیم کی عصمت و طہارت ہے کہ ابراہیم نبی بھی ہیں, رسول بھی ہیں, خلیل بھی ہیں, امام بھی ہیں, صاحب معجزہ بھی ہیں. ابراہیم کا ایک معجزہ نہیں, تاریخ میں 18 معجزے جناب ابراہیم کے ملتے ہیں. معصوم بھی ہیں, صاحب معجزہ بھی ہیں, لیکن ایک جو سب سے با معجزہ ان کا پیش کیا جاتا ہے وہ یہی پیش کیا جاتا ہے نا کہ نمرود نے آگ کے شعلے بھڑکوائے, آگ کے شعلے بھر کے منجنیق میں ابراہیم کو بٹھایا, منجنیق میں بٹھایا, آگ کے شعلوں کے حوالے کر دیا. ابراہیم آگ میں پہنچے, اطمینان سے بیٹھے, آگ ابراہیم کے جسم سے مس ہوئی, خدا کی آواز آئی, یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم, اے آگ سلامتی کے ساتھ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا. پوری توجہ, میں سارے عالم اسلام سے اور محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے شہدائیان مصطفیٰ سے مخاطب ہوں, اپنے نبی کی شان دیکھو. ابراہیم کے جسم سے آگ مس ہوئی تو ٹھنڈی ہوئی, آگ مس ہوئی تو ٹھنڈی ہوئی, خدا نے حکم دیا تو ٹھنڈی ہوئی. یہ میرا محمد مصطفیٰ ہے کہ ادھر آمنہ کی گود میں آیا, ادھر 1000 سال سے آتش کدے فارس میں جو آگ جل رہی تھی فوراً گل ہو گئی. یہ ابراہیم کی منزل کہ منجنیق میں بیٹھ کر آگ کے شولوں میں جائے تو آگ ٹھنڈی ہو. یہ محمد کا معجزہ کہ دنیا میں آئے تو آگ ٹھنڈی ہو. پیمانے دیکھیں, صلوات بھیجیے بابا جب. بلند ترین سلوات مل کر یہاں سے وہاں تک محمد آل محمد. عزیزان محترم, اب اس مرحلے سے ہم سرسری تو نہ گزریں گے اور نہ اپنے سننے والوں کو گزرنے دیں گے. یہ تو سارے سیرت نگاروں نے لکھا نا, سب نے لکھا کہ ادھر سرکار خطی مرتبہ دنیا میں تشریف لائے آغوش آمینہ میں, ادھر یہ چاند چمکا, ادھر آتش کدے فارس ٹھنڈا ہو گیا. 1000 سال سے جو آگ جل رہی تھی وہ ٹھنڈی ہو گئی, اس کے آنے پر, اس کے مس ہونے پر نہیں.
अली या अली या अली, इसके आने पर ये आग से मस नहीं हुआ, इधर ये आया उधर आग ठंडी हुई, आग ने ठंडा होकर गवाही दी कि अब जो भी इसके दामन में आ गया वो आग से महफूज हो गया, अब जिसे आग न जला सके समझ लो रहमत मोहम्मदी में है, और जिसे आग जला के खाक कर दे या अली या अली या अली। अरे आप तवज्जो ना कर रहे, हम जहां गुफ्तगू कर देखते जाए। चल दे दे तब मौका है। देखिए इधर इधर आग, इधर रहमत का मुजस्समा आया, इधर नूर अजल आया, उधर आग ठंडी हुई। मौजदा तखलीक पर मौजदा, आमद पर मौजदा, आमद पर मौजदा। मैं सीरत निगारों की खिदमत में अर्ज करूंगा, खुदा के लिए आगे ना बढ़े, जरा मुझे यहां रुक कर ठहर कर यह सवाल बताकर जाए कि अगर यह सबसे आखिर में आया और 40 बरस के बाद नबी बना है तो यह मौजदा किस लिए लिखा? किसी बच्चे की पैदाइश पर आग ठंडी हुई? जब नहीं हुई तो तस्लीम करो कि ये मोहम्मद नहीं पैदा हुआ, मासूम आया, मासूम आया, मासूम आया। देखे ना कितनी वाज़े बात कर रहा हूं ताकि किसी मुसलमान भाई के ज़हन में कोई कंफ्यूजन ना हो। तमाम सीरत निगारों ने लिखा, शिबली नमानी से लेकर मौलाना मौदूदी तक हर एक ने तहरीर किया है, ये आया तो आतश कदे फारस ठंडा हुआ। एक नहीं दो मौजज़े इसके आने पर जाहिर हुए, आया तो आग ठंडी हुई, आया तो कसरे कैसर के 14 मीनारे गिरे। पता नहीं गिन कर बताए हैं तारीख ने 14। या अली या अली या अली, मौलाई ने जगा, मौलाई ने जगा। मैं मासूमीन की अजमत बयान कर रहा हूं, गिनकर तारीख के मौरिख ने, किसी ने ना 12 लिखे ना 13 ना 11 लिखे ना 10 ना 15 लिखे ना 17, सबने कहा ये आया तो 14 कुंगरे कसरे बातिल के गिरे, बातिल के महल के 14 मीनार गिरे, यानी आने वाले ने आते ही बता दिया अकेला नहीं आया, 14 लाया, 14 लाया हूं। हर बातिल को देखते चले अल्लाह अली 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 अली। बस सलामत तो दोस्तों ये मासूम का ये मौजदा तखलीक पर हुआ ना, तखलीक पर हुआ, और ये आया आते ही हुआ ना, खुद ब खुद हुआ, आग ठंडी हुई खुद ब खुद इसके आने पर, बातिल के महलात के मीनारे गिरे इसके आने पर, मीनारों ने गिर कर बताया कि मोहम्मद नहीं आया, मासूम आया, आग ने ठंडा होकर बताया कि बशर नहीं आया, नूर आया, बशर नहीं आया, नूर आया, बशर नहीं आया, नूर आया, नूर आ जाए तो नार को बुझना पड़ता है, नार की शराफत यह है कि वो नूर को नहीं जलाती। मैं नार की शराफत पढ़ रहा हूं, आप सुन रहे हैं ना, समझे? मैं भी नहीं कहता दोबारा, सलमान भेज दे आप मोहम्मद आरिफ मुझे क्या है? है ना तवज्जो इजहार मोहतरम, ये आया तो आतश कदाए फारस ठंडा हुआ, ये आया तो कसरे कैसर के 14 मीनारे गिरे, गिर कर बताया कि नूर आया है, मासूम आया है, नूर आया है, मासूम आया है। अब फलसफा कहां गया कि 40 बरस के बाद बने? अब फलसफा कहां? दोस्तों मसला ये नहीं है, मसला सिर्फ ये है कि दुनिया ने कोशिशें ये की है, मासूम से दूर रहकर ये चाहा कि मासूम को समझ लें, मासूम से दूर रहकर मासूम समझ में नहीं आता। याद रखो मासूम को मासूम से समझो, नूर को नूर से समझो,
नूर को नूर से समझो, मासूम को मासूम से समझो, शरीफ की तारीफ शरीफ बताएगा। याली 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 याली, शरीफ की तारीफ शरीफों से पूछो, मासूम की तारीफ मासूम से पूछो। ये इसके आने पर हुआ। अब आप फिर देखें, नहीं दो क्यों, तीसरा मौजज़ा लो, और याद आया। इस साल की हमारी यानी हुसैनी कैसेट सेंटर की पेशकश, बेहतरीन नौहा खां हजरात का बेमिसाल मजमुआ, जैसे रजी रिजवी, हसन सादिक, नदीम सरवर, नासिर जैदी, हुर्रम इरफान और अंजुमन अलजुल्फ़ार के नकी जकी और साथी, इनके अलावा हमारे यहाँ दीगर नौहा खां हजरात और जाकिरीन इकराम की ऑडियो और वीडियो नीज कॉम्पैक्ट डिस्क यानी सीडीज भी दस्तियाब हैं। तो हमारा पता आप तमाम हजरात को याद ही होगा, हुसैनी कैसेट सेंटर, 6062 हज़रत अब्बास स्ट्रीट, नियर खोजा जामे मस्जिद यानी खोजा मस्जिद के बिल्कुल करीब, हज़रत इमाम हुसैन चौक, मुंबई 400009 और टेलीफोन 3722969। सारे मुसलमानों ने लिखा है, देख लें अभी जाकर, घर जाकर सीरत नबी शिबली नामानी की। ये आया तो आतश कदे फारस ठंडा हुआ, ये आया तो कसर कैसर के 14 मीनारे गिरे, ये आया जब ये आया तो जनाबे हलीमा की बकरियों ने दूध में ज्यादती कर दी। देखें हम इस रिवायत को माने या ना माने, लेकिन आपकी तारीख में लिखा हुआ है। बात हम ये नहीं कि अगर हम इस्तदलाल कर रहे हैं तो हम इस रिवायत को मानते हैं। अगर ये हलीमा की गोद में गए तो उनकी बकरियों के दूध में बरकत शुरू हो गई। हलीमा के पिस्तान में दूध नहीं था, आपने दहने अकदस लगाया बकौल सीरत निगार के, तो दूध के चश्मे दारी हो गए। इससे पहले हलीमा का दूध खुश्क था, सूखा हुआ था। अगर इस रिवायत को थोड़ी देर के लिए सही मान लूं, फिर भी मेरे मासूम के मौजज़े को मानो, कुदरत ने हलीमा का दूध ही खुश्क दिया ताकि कोई झूठा मुंह इसे लगने ना पाए, झूठा मुंह इसे लगने ना पाए। यहां तक तो एहतियात की है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अंदाजा कीजिए, समझते चले जाइए। इसी अंदाज से मैंने कहा ना कि मेरी रिवायत को जरूरी नहीं है कि हम अपने अकीदे के मुताबिक माने, लेकिन जब इस्तदलाल कर रहे हैं तो जहां से भी शरफ मासूम जाहिर हो रहा है, यहां से भी अजमत मासूम पैदा हो जाहिर हो रही है। और बढ़ा, बहुत तवज्जो, और बढ़ा। अभी 8 बरस की उम्र हुई है, दुनियावी उम्र, दुनियावी उम्र, वरना इसकी उम्र तो दुनिया की उम्र से भी बहुत बड़ी। इसके सिनोसाल का तो कोई अंदाजा कर ही नहीं सकता, लेकिन दुनियावी उम्र 8 बरस की हुई तो काफिरों ने गवाही दी। अबू तालिब ये अजीब बच्चा है, जब चलता है, जब चलता है, जब चलता है तो अरब की झुलसा देने वाली गर्मी में, जब ये चलता है तो अब्र का एक टुकड़ा इसके सर पे साया किए रहता। सलावत भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद। अब देखते चले जाएं और तज्जिये करते चले जाएं इस अजमत पैगंबर। जब ये चले तो अब्र साथ चले, जब ये चले तो अब्र का टुकड़ा साथ चले। और जब इस रिसालत के बचपन ने अपनी जवानी में कदम रखा, दोस्तों बस सारी ये तमहीद समझ लीजिए जितनी देर मैंने गुफ्तगू की है, इस तमहीद पर बुनियाद है इस जुमले की जो कुछ मैंने अब तक आपको जहमत दी है। इसी के लिए आज की मजलिस मखसूस है, इसी मंजिल पर गुफ्तगू को लाना चाहता था। जब इसके बचपन ने जवानी में कदम रखा, अरब के कबाइल में झगड़ा हुआ, झगड़ा काहे पर हुआ, हजरे अस्वद की तनसीब पर। देखते जाएं फेले मासूम, हजरे अस्वद की तनसीब पर झगड़ा हुआ,
सारे कबाइल झगड़ा करने लगे, हर कबीला कहता ये पत्थर हम नस्ल करेंगे। रिकंस्ट्रक्ट हुआ था खाने काबा और उसकी दीवार का कुछ हिस्सा तो हजरत अस्वद को निकाला गया था, उसे दोबारा नस्ल करने पर झगड़ा हो रहा था। सारे कबीलों में तलवारें निकल आई, हर एक चाहता था ये पत्थर हम नस्ल करें, हर एक चाहता था, तलवारें निकल आई, खून का अंदेशा था, गारत गरी का अंदेशा था। अभी ऐलान रिसालत नहीं हुआ, जहन में रहे। अभी तो ये आमिना का चांद अरब के काफिरों से सादिको अमीन का लकब खिराज में ले रहा है, खिराज में ले, एक एक जुमले पे तवज्जो करें, खिराज में ले रहा है ये लकाब। अभी ऐलान रिसालत नहीं किया, पूछा क्यों झगड़ा कर रहे हो कबीले वालों, कहा हुजूर हजरे अस्वद नस्ब करना है, कहा इसमें झगड़े की क्या बात है, सुबह आ जाना, जो सबसे पहले खाने काबा में दाखिल हो वो हजरे अस्वद को नस्ब कर दे। वो भी ऐसी इस खामोशी और इस अंदाज से और इस अदब के साथ वापस चले गए, इसलिए कि कहने वाला सादिक भी था अमीन भी था। अंदाजा कीजिए ना, कहने वाला सादिक भी था, कहा इसमें झगड़े की क्या बात है, सुबह आ जाना और जो दाखिल हो सबसे पहले खाने काबा में फैसला हो जाएगा। सुबह हुई, अब देखें मुझे, अब आप एक बात बताइए, एक नई बात अर्ज कर रहा हूं, अल्लाह की कसम दावा करके कहता हूं, इस मिंबर की कसम कि यह लॉजिक अभी तक किसी ने पेश नहीं की। वाकया आपने सुना होगा मगर मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा। भाई हम मैट्रिक से और बीए तक और एमए तक ये पढ़ते चले आ रहे हैं, हजरे अस्वद को नस्ब पर जब झगड़ा हुआ तो हुजूर ने फैसला किया, फैसला क्या किया, जुमला सबने पढ़ लिया होगा, बड़े बड़े सीरत निगार की निगाह ही नहीं गई इस पर, कहा जो सबसे पहले मौजदा बता रहा हूं। शाजी आपके भी जहन में नहीं ये बात, सुने तो सही ना, हाफिज साहब के भी जहन में नहीं, मुझे पता है ना, देखें गौर करें इस पर, भाई इसमें जुमला क्या हुआ, भाई सुबह आ जाना और सबसे पहले जो खाने काबा में सूरज की पहली किरण के साथ दाखिल हो उसे हक है कि वो हजरे अस्वद को नज़्म करे। इसमें बात क्या थी, अरे लोग सारी रात वहीं बैठ जाते, हर जाने की क्या जरूरत थी, सूरज निकलने का इंतजार करते रहते, पहली किरण निकलती सब भागने दौड़ने में तेज थे, जल्दी से खाने काबा की दीवार के नजदीक आकर खड़े हो जाते और आकर ये शरफ हासिल कर लेते। आखिर तारीख का मौर्रिख सरसरी क्यों गुजर गया, पूरी तवज्जो दोस्तों, सब मौर्रिखी ने लिखा कि सबसे पहले खाने काबा की दीवार के नीचे आफ्ताब रिसालत पहुंचा है, सूरज की पहली किरण के साथ सब बाद में पहुंचे। क्यों, क्या इमरजेंसी हो गई थी, क्या किसी जनाजे में रुक गए थे, क्या जल्दी हो गई थी, जल्दी पहुंच जाना चाहिए था, इतना बड़ा शरफ जिस पे तलवारें निकाल रहे थे, पैगंबर से पहले पहुंचते क्यों नहीं पहुंच सके। अजीजाने मोहतरम अब अर्ज कर रहा हूं, मौला की अता के साथ पहुंच कैसे सकते थे। अमीन ने कहा था कि सूरज निकलने की पहली किरण के साथ जो पहुंचेगा वो हजरे अस्वद को नस्ब करेगा, सूरज उनके बस में कहा था, पैगंबर जब तक काबे में पहुंच नहीं सूरज ने चेहरा दिखाया वो समझते रहे। ये आइए आइए तारीख के फैसले, मौला आपको सलामत रखे। अली अली हम क्या करें, हमारे बच्चों की आवाजें भी बैठ गई हैं, ये बैठे हैं जगीर साहब, इनसे सुभान अल्लाह भी नहीं हो रहा। आलम ये हम 20 मजलिसें पढ़ चुके हैं अब तक मुसलसल और इन बच्चों से नारे नहीं लग रहे, नारे हैदरी सलावत करें बाबा बुलंद मोहम्मद आलम। फिक्र देखी आपने, भाई सूरज निकलने की जब शर्त रखी थी तो कोई भी पहुंच सकता था ना, शरफ हासिल करना था, लेकिन नहीं, सबके लिए सूरज छुपा रहा, सब समझते रहे अंधेरा है, सूरज चला मासूम की तामील में, जितने कदम मासूम बढ़ा उतने कदम सूरज बढ़ा, जहां मासूम ने कहा वहां रुका, जहां मासूम ने कहा वहां झुका, जब चेहरा ना हट दिखाया मासूम ने कहा अब पहली किरण दिखा, तो मोहम्मद हजरे अस्वद के करीब थे। और वो लोग जो सूरज को सारी रात इंतजार करते रहे कि अब निकले, कब निकले, जब निकले, उन्होंने देखा
तो आफ्ताब रिसालत को देखा, आफ्ताब रिसालत को देखा, सारी रात सोते रहे, सारी रात इंतजार करते रहे। अब इस जुमले पर आप तवज्जो फरमा लें, यह तो वो फिक्र है जो हमने पेश की, जो मौला ने अता की, लेकिन इस मंजिल पर हम आपकी जरा सी तवज्जो और चाहेंगे। यह कितना अजीब मकाम है जान मुहतरम, अल्लाह रे तदब्बुर पैगंबर, अल्लाह रे बसीरत पैगंबर। झगड़े की कोई बात नहीं है, मैं पहुंच चुका हूं सबसे पहले, नस्ब तो करूंगा मैं मुआहदे के मुताबिक। अच्छा उस जमाने में काफिर थे मगर बेगैरत नहीं थे, काफिर थे मगर बेगैरत नहीं थे, मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं करते थे। या अली या अली या अली या अली, जियो जियो, हाँ हुजूर बिल्कुल बिल्कुल जेंटलमैन प्रॉमिस है, बिल्कुल अब्दुल्ला के बेटे आप ठीक कह रहे, आप विनर हैं, आप सबसे पहले आए, आपको हक है, और फिर आपसे ज्यादा सादिक कौन है, आपसे ज्यादा अमीन कौन है। और तवज्जो तो फरमाए जुमले पर, बस ठीक है आप हैं, कहा नहीं मैं मुसलमानों के लिए रहमत बनकर नहीं आया, मैं आलमीन के लिए रहमत हूं, मैं महरूम तुम्हें भी नहीं करूंगा। अपने दोस्त से अबा उतारी, चादर बिछाई, हजरे असमद को अपने हाथ से उठाकर उस चादर में रखा, कहा सारे कबीले इस चादर के कोने पकड़ लो, उठाकर तुम चलो, नस्ब मैं कर दूंगा। सारे कबीले खुश हो गए, सारे कबीलों ने चादर के कोने पकड़े, पैगंबर इस्लाम ने हजरे असमद को उठाया, खाने काबा में अपने दस्ते मुबारक से नस्ब कर दिया। अब जब से पैगंबर ने हजरे असमद को अपने हाथों से काबे पर नस्ब किया हुआ है, उस वक्त से लेकर आज तक तो किसी मौलवी या मुफ्ती की यह जुरत नहीं हुई, ए हाजियो इस पत्थर को क्यों चूमते हो, इसे क्यों बोसा देते हो, इसे क्यों चूमते हो, अरे क्यों ना चूमे इस पत्थर पर पैगंबर के हाथ आ जाए। तवज्जो इधर, अंदाजा फरमाए, अजीब फलसफा है दोस्तों भाई। और क्या फजीलत है हजरत असमत की, मौलाना सैयद अहमद साहब के बिला बैठे हैं, मौलाना जाफर आदी साहब, इनसे पूछे क्या फजीलत है साहब उस पत्थर में, वैसे भी कोई खूबसूरत पत्थर नहीं है, वो काला पत्थर है। हजरत असमत खूबसूरती क्या है उसमें, कोई संगमरमर का है, कोई हीरा है, कोई डायमंड है, कोई ज्वेलरी की कोई किस्म है, क्या है, पत्थर है बस, पत्थर भी काला, एक तो पत्थर वो भी काला, और सारे गोरों को कहता है अल्लाह मियां इस काले से जाके मुंह रगड़ो। अल्लाह अल्लाह अंदाजा तो करे ना, अजीब फलसफा है ऐसा, हाँ बड़े बड़े खूबसूरत बड़े बड़े चांद चेहरे वाले लोग उस काले से जाके मुंह रगड़ते हैं। पूछा मैंने मौलाना से, मौलाना ये इतने खूबसूरत आदमी, हसीन आदमी, टमाटर जैसे आप, ये आप काले पत्थर पे मुंह क्यों रगड़ रहे थे, कि जी काले से नूर आ रहा था। बात आ जाओ, तवज्जो तवज्जो, मैंने कहा गोरे चेहरे पर काले से नूर आ रहा था, अरे कहने के पत्थर का कमाल नहीं है, नूर के हाथ मस हो गए। या अली या अली या अली, काला पत्थर है, हर एक पे वाजिब है कि जरूर जाए, किसी का हाजी मुकम्मल नहीं होता भाई। क्या फजीलत है, फजीलत कुछ नहीं है, फजीलत यह है कि तीन मासूमीन ने इसे मस किया इस पत्थर को, या आदम ने नस्ब किया, या इब्राहिम ने नस्ब किया, या पैगंबर इस्लाम ने नस्ब किया। तवज्जो है ना जाने मुस्तफा, मासूम जिस पत्थर को नस्ब कर दे, यादी यादी। दोस्तों तकरीर मेरे इख्तितामी मरहले में और कयामत की मंजिल पे इंशाल्लाह मौला की मदद से गुफ्तगु छोड़ूंगा। अगर आपने तवज्जो फरमा ली, या आदम ने इसे नस्ब किया, या इब्राहिम ने इसे नस्ब किया, या सरकार मुस्तफा ने इसे नस्ब किया, एक मामूली से पत्थर को अपने दस्ते मुबारक से अगर मोहम्मद मुस्तफा नस्ब कर दे, तो किसी की इबादत उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक इस पत्थर को बोसा न दे ले। अगर हाजियों के हज की वजह से, रश की वजह से पत्थर तक न जा सको, तो मौला से पूछो ये हुक्म है कि दूर से पत्थर की तरफ इशारा करके अपना हाथ चूम लो। है ना, है ना हुजूर,
अंदाजा तो करें, अपना हाथ, अपना हाथ यानी पत्थर की तरफ रुख करके अपना हाथ चूम लिया तो पत्थर के सारे तबर्रुकात सिमट कर आपकी हथेली में आ गए। तवज्जो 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 इजाने मोहतरम, ये है मासूम की अजमत कि इतना हुक्म है आज मुकम्मल नहीं होता अगर इस पत्थर को बोसा ना दो जिसने नबी के हाथों को बोसा दिया। जिसने नबी के हाथों को बोसा दिया वो पत्थर को अगर आप बोसा न दें आपकी इबादत मुकम्मल नहीं होती। अब पत्थर का रंग नहीं देखना है, उसकी कीमत नहीं देखनी है, उसकी निस्बत देखना है कि मासूम के हाथों से नस्ब हुआ है। तो रसूल अल्लाह, अगर मुसलमान भाई मेरी गुफ्तगू सुने बड़े दिल की गहराइयों से, मेरा यह जुमला आप अपनी नफ्सियात में उंडेलिए और जाकर सोचिए बूतरा इमाम बारगाह की पांच मुहर्रम की मजलिस से तारीखी फैसला दे रहा हूं आपकी खिदमत में। तवज्जो फरमाएं तमाम मुसलमान भाई, जिस पत्थर को नबी नस्ब कर दे 90 करोड़ मुसलमानों को कोई एतराज नहीं होता कि उस पत्थर को चाहे चूमे चाहे पूजे चाहे सर झुकाए चाहे मुंह से मले, चूंकि पत्थर नबी ने नस्ब किया है। पत्थर नस्ब कर दे तो सब मानते हैं अली को मौला बना दे। नस्ब किसने किया? या अली या अली। बात तो बुलंद आवाज से दोस्तों, पत्थर को अगर नबी नस्ब कर दे तो वो वाजिब एहतराम है। तो जिस अबू तुराब को अली नस्ब करे और हाथों से मस ना करे बल्कि हाथों पे उठाए, हाथों से इंशाल्लाह अर्ज करूंगा सातवीं आठवीं मजलिस में गदीर के मौके पर, जब नेमतें तमाम होंगी, जब मौजज़े तमाम होंगे, उस मंजिल पर इंशाल्लाह मौला ने ताकत दी तो वो वाकयात अर्ज करूंगा। अब तो वहां जाने का वक्त भी नहीं रहा, मजमून ज्यादा फैल जाता है, वक्त कम होता है, लेकिन सिर्फ इस आपका ज़ौक़ समाअत आमादा करता रहता है कि गुफ्तगू को बढ़ाया जाता रहे। अज़ीज़ान मोहतरम, पत्थर को नबी ने नस्ब किया, जिस पत्थर को बेजान पत्थर है ना नबी नस्ब करें वो तो इबादत के लायक, उस पत्थर में नबी तो नहीं है। बताइए अगर 50,000 के मजमे में से 3 आदमी कहें सुभान अल्लाह तो मेरे क्या हालत होगी? मैं दोबारा ये जुमला कहूंगा, कहीं कह ही नहीं सकता। आप फिर अंदाजा कीजिए, मौला आपको सलामत रखे। जिस पत्थर को नबी ने नस्ब किया है, देखें बड़ी इल्मी अंदाज में इसको सुने और इसका एक नतीजा मैं दे रहा हूं आपकी खिदमत में। मैं अपने बहुत से मजमून को मुझे वक्त की कमी की वजह से छोड़ना पड़ रहा है, लेकिन ये एक नतीजा मैं दे रहा हूं आपकी खिदमत में, वो मजमून इंशाल्लाह कल अर्ज करूंगा। जिस पत्थर को नबी ने नस्ब किया उस पत्थर में नबी तो नहीं है, सिर्फ दस्ते मुबारक के नबूवत मस हुआ है ना। मुझे मेरे मुसलमान भाई क्यों नहीं बताते आखिर, तारीख का मौर्रिख क्यों नहीं बताता कि जिस पत्थर को नबी काबे में नस्ब कर दे उसे चूमना भी जायज, उसके आगे सर झुकाना भी जायज, चूंकि नबी ने नस्ब किया है, बस और कोई बात नहीं है। तवज्जो तवज्जो, या और कोई बात हो तो वो मुझे समझा दे। नबी ने मस किया है तो जिस पत्थर को नबी ने अपने हाथों से मस किया उसके आगे तो सर झुकाना जायज नहीं, वाजिब। और जिस मजार और कब्र में खुद नबी लेटा हुआ हो, तवज्जो तवज्जो तवज्जो, अल्लाह अकबर, बड़ा अजीब फैसला है। देखे नहीं नहीं नहीं, चलो ऐसे नहीं, तारीख के फैसले लो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, बुलंद तरीन सलावत, फैसले लेते हैं उस पत्थर में तो नहीं। तू देखे और आपको सलामत रखे।
जो है ना अजीजान मोहतरम, भाई इस पत्थर में नबी तो नहीं लेटा हुआ। जो पत्थर नबी के हाथों से, मैं समझता हूं साल भर याद रहेगा ये जुमला मेरे सारे मुसलमान भाइयों को, आप मेरा पूरा आशरा भूल जाएंगे लेकिन फिक्र की ये मंजिल नहीं भूलेंगे जहां मौला के सत्ते से इस वक्त पहुंचा हूं कि जिस पत्थर को नबी मस कर दे उसे सर झुकाना वाजिब, उसके सामने सर झुकाना वाजिब, उसे चूमना वाजिब, उसका अदब वाजिब, उसका एहतराम वाजिब। और जिस कब्र में, जिस मजार में, जिस रोजे में नबी लेटा हुआ हो अगर मैं वहां सर झुकाने के लिए जाऊं तो बिदअत हराम। ला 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 ला, मासूम के मुनकिरो, मोजज़े के मुनकिरो, सबक लो, इबरत हासिल करो। तवज्जो तवज्जो तवज्जो, एक हद होती है मासूम की तौहीन। मासूम की बेहुरमतियां करते हो, मौजज़ों के इनकार करते हो, गुरूर शाही और गुरूर तख्त और ताज में इतने फिरौन मत बनो, इतने फिरौन मत बनो। मासूम के रोजे पर न जाए, पत्थर को चूमे इबादत, जिसने नस्ब किया उसकी जाली को बोसा दे बिदअत। तुम्हारा हाथ चूमे तो रियाल की दौलत दे दो। ला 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 ला, हाँ तुम्हारे हाथ जाकर चूमे, तुम्हारे दरबार में सर झुकाए तो इज्जतें मिले, रियाल की दौलतें मिले, और जिसकी जूती के सदके में तुम अरब की भेड़े चराने वाले अरब के जाहिल बद्दुओं को तेल बेचने के नतीजे में दौलत मयसर आ गई, जिसकी जूतियों के सदके में उस नबी के रोजे पर जाए तो बिदअत। मैं कहता हूं इर्द गिर्द के हालात से इबरत हासिल करते रहो, कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी। भाई साहब बोला सलामत रखे आप भाई, इंशाअल्लाह कल यहां से गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा। अजीजान मोहतरम, पैगाम है मिल्लत मुस्लिमा के लिए, हमारे मजहब में कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। जो मोहम्मद से बेवफाई करे हमारे मजहब में उसकी कोई इज्जत नहीं है, ख्वाब वो कल का फिरौन हो या आज का फिरौन। हमारे यहाँ इज्जत का पैमाना सिर्फ मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी है, सिर्फ मासूम की गुलामी है, सिर्फ मौजज़े का इकरार है। मेरे दुश्मन को भी अगर पेश करो मेरे सामने और कहो कि ये मासूम को मानता है, ये मौजज़े को मानता है, मैं उसकी जूतियां उठाने को तैयार हूं। हमारे मजहब में मासूम और मौजज़े की अहमियत ये है, और जो मासूम और मौजज़े का मुनकिर है उसके लिए हमारे मजहब में, हमारे दिल में, हमारे दिमाग में, हमारी नफ्सियात में, हमारे जज्बात में, हमारे एहसासात में कोई गुंजाइश न थी, न है, न होगी। इट शुड बी वेरी क्लियर, वेरी क्लियर, विदाउट एनी मेंटल रिजर्वेशन में कह रहा हूं। आओ हुसैन की मजलिसों में आओ, देखो मासूम की अजमत क्या है, यह मासूम का दरबार है, देखो मासूम के मौजज़े, देखो यहां इन मजलिसों का अदब देखो, इसका एहतराम देखो, इसका तकद्दुस देखो। कोई ख्याल नहीं है हमें यकुम मुहर्रम से अब तक कि दुनिया में क्या हो रहा है, हमें ख्याल है कि आजादारी हो रही है, हुसैन का तस्करा हो रहा है, हुसैन की मजलिस हो रही है। आजादाराने हुसैन, मसाइब से पहले यह जरूरी अपील करना चाहता हूं, ये मजलिसें हमारी पहचान है, ये मजलिसें हमारी शरगे हयात है, ये आजादारी हमारे इज्जत और नामूस की जमानत है। इस आजादारी के तकद्दुस और इस आजादारी का भी बड़ी अच्छी बात कह रहे थे मेरे कुछ साथी आते हुए गाड़ी में कि जिस तरह नमाज के अरकान है ना, इसी तरह आजादारी के भी अरकान है। बड़ी खूबसूरत बात थी, जिस तरह नमाज के अरकान है ना, वुजू यूं करो, किबला रुख यूं हो, खड़े यूं हो, कयाम यूं करो, कऊद यूं करो, सजदा यूं करो, बैठो यूं, सलाम यूं करो, सलाम यूं फेरो, अब अलहदा हो, इसी तरह से मजलिस के भी आदाब है। ये भी हुसैन की नमाज है।
हाँ, इस मजलिस का एहतराम करो अजीज, इस तरह से आओ इन इमाम बारगाहों में जहां जहां भी मजलिसें हो रही हैं, जो जो भी जाकिर पढ़ रहा है, खुदा के लिए तमाशा न बनाओ, दूसरों के हाथों में न खेलो। दुश्मन पहले ही सख्तरीन नजर रखे हुए है। दुश्मन चाहता है कि यह आजादारी खत्म हो जाए, दुश्मन चाहता है कि यह मजालिस खत्म हो जाए। गलती गलती इंसानों से होती है, आजादारी को नुकसान क्यों? जो है ना अजीजान मोहतरम, आजादारी के तकद्दस का ख्याल रखो, आजादारी के एहतराम का ख्याल रखो। एहतराम मजलिस बाकी रहे, एहतराम मिंबर बाकी रहे, एहतराम जाकिर बाकी रहे। जितने जाकिरीन पढ़ रहे हैं कराची में, मौला सबकी इज्जतों की हिफाजत करे। सब वाजिब उल एहतराम है, सब हुसैन का पुरसा दिल ले रहे हैं, सब हुसैन का पुरसा आपको दे रहे हैं। सबका एहतराम, सबकी इज्जत, जो हुसैन की आजादारी में मसरूफ है। जितने मातमी है उनका एहतराम, जितने मजलिसी हैं उनका एहतराम, जितने रोने आ रहे हैं उनका एहतराम, जो फर्श अदा बिछा रहे हैं उनका एहतराम, जो मजलिस कर रहे हैं उनका एहतराम, जो मजलिस करा रहे हैं उनका एहतराम, जो सोजखानी कर रहे हैं उनका एहतराम, जो जाकिरी कर रहे हैं उनका एहतराम। दुनिया में तमाशा न बनाओ, इसलिए कि याद रखो, शिया कौम अगर जिंदा है तो सिर्फ आजादारी की वजह से जिंदा है। अगर आजादारी का एहतराम बाकी नहीं रहा तो मैं जुमला कह रहा हूं कि आजादारी का इनकार बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कोई मासूम और मौजूदे का इनकार कर दे। सलामत फिर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये दो दिन से जो कुछ शहर में हो रहा है अफसोसनाक हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। जो कुछ नश्तर पार्क में हुआ, जो कुछ खारादर में हुआ, ये मुनासिब नहीं है। एहतराम करो हुसैन के जाकिर का। अपनी सफों में कोई इख्तलाफ है, घर में आकर गुफ्तगू करो, अंदर आकर बात करो, हुजूर आपने ये क्यों कहा, ये कैसे कहा, ये मुनासिब है या नहीं है। उसकी जिम्मेदारी है जाकिर की कि वह आपकी तशफी करे। वो ये कोई तरीका नहीं है, हम नहीं पढ़ने देंगे, हम नहीं आने देंगे। अरे किस कबीले से ताल्लुक रखते हो? तवज्जो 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 तवज्जो, किस कबीले से ताल्लुक रखते हो? हम नहीं पढ़ने देंगे, हम इंसान है। इंसान से कोई गलत जुमला भी निकल सकता है, कोई गलती भी हो सकती है। इसका मतलब यह तो नहीं कि आप जाकिर हुसैन की तौहीन करने लगे। आपको शायद अंदाजा नहीं चौथे इमाम अल्लाह जाने इस मजमे में कहां बैठे होंगे। जाकिर मिंबर पर बैठा है, कुछ सोचा करो। तुम्हारे अकीदे अगर खत्म हो गए तो बाकी क्या रह जाएगा? किसी की कोई इज्जत नहीं है। जिसकी भी इज्जत है हुसैन के जिक्र के सदके में है। बस हुसैन से हटकर, हुसैन से कटकर, हुसैन से बचकर, हुसैन की आजादारी को बर्बाद करके अगर ये चाहो कि किसी की इज्जत बाकी रह जाएगी तो अहमकों की जन्नत में रहते हो। खुदा के लिए समझो, होश करो, बिल्कुल ही लावारिसों की तरह जिंदगी बसर मत करो। तुम्हारा वारिस मौजूद है जो तुम्हें देख रहा है, तुम्हारी नीयतों के हाल से वाकिफ है, तुम्हारी जहनीयतों के हाल से वाकिफ है। दुनिया मजाक उड़ा रही है, दुनिया तमाशा देख रही है, और हम हैं कि हमारा ना कोई पूछने वाला है, ना हमारा कोई सुनने वाला है, ना हमारा कोई कहने वाला है। याद रखो, तहफ्फुज़े अदादारी हमारी शरगे हयात है। तहरीक तहफ्फुज़े अदादारी को फरोग दो और इस अदादारी को बाकी रखो। ये कोई इख्तलाफ अगर है तो उसे घर में बैठकर तय करो। शरीफ लोग, और आप तो शिया हैं, मोमिन हैं, अली के मानने वाले हो, सैयदजादे हो, औलादे अली और रसूल हो, गैर मुस्लिम और गैर मुहज्जब कौमें अब अपने ड्राइंग रूमों में बैठकर बड़े बड़े मसले हल कर रही है। आप सारी बहादुरी अपनों पे दिखा रहे हैं, बड़े बहादुर हैं, बड़ी बहादुरी की बात है। ये बहादुरी है, ये बहादुरी है, ये कोई बहादुरी नहीं है। मैं तो कहता हूं कोई इस बात को जरा सोच कर देखे। खुदा की कसम, मेराज है अगर मिंबर पर मौत आ जाए, मेराज है मेरी जिंदगी की आए और कोई गोली मारे। मेरी तो तमन्ना है कि इस मेंबर पे मौत आए। इससे बड़ी जिंदगी और क्या होगी, इससे बड़ी जिंदगी और क्या होगी।
इसलिए कि जिक्र करते करते अगर मौत आ जाए, मेरा ईमान है खुदा की कसम, मौला हुसैन की कसम, अब्बास के अलम की कसम, खाकर कह रहा हूं कि मैं जब इस मिंबर पर आता हूं तो यह कहकर आता हूं, फातिमा जहरा मैं कुछ नहीं हूं, तेरे बेटे का जिक्र करने जा रहा हूं, तू जाने तेरा बेटा जाने। ये ईमान होना चाहिए कि यहां बतूल आई है, ये ईमान होना चाहिए। और फातिमा जहरा की बारगाह वो है जहां फरिश्तों को भी बगैर इजाजत के आवाज बुलंद करने का हक नहीं है, तो आपकी और मेरी हैसियत क्या है? हाँ, यानी हम अपने हर अकीदे का इनकार किए जा रहे हैं और फिर कहते हैं हम शिया हैं। अगर यहां मासूमीन आते हैं तो यहां सांस भी अदब से लो। बतूल को पहले ही बहुत जख्म दूसरों ने दिए हैं, जरूरी है कुछ और जख्म लगाना? अगर किसी इमाम बारगाह में आज मजलिस नहीं हुई, जाकिर नहीं पहुंचा, वो उसकी गलती, नहीं पहुंचा, लेकिन वहां फातिमा तो पहुंची होंगी ना, तकलीफ नहीं हुई होगी बतूल को, कहां है मेरे बच्चे का जिक्र करने वाला? बाबा आपने कहा था कि खुदा एक कौम पैदा करेगा, बाबा ये है वो कौम। खुदा के लिए मैं तुमसे हाथ जोड़ के अपील कर रहा हूं, ऐसा न करो, तमाशा न बनाओ। हाँ, फातिमा जहरा नहीं कहेंगी अपने बाबा से, बाबा ये है वो कौम, ये आपस में जो एक दूसरे के गरेबान पकड़ रही है, ये है वो कौम, ये जो मस्जिद से उजाड़ रही है, ये है वो कौम, बाबा इसके इंतजार में मैं अब तक जन्नत में नहीं गई। कमाल है, अजीब है, इसके इंतजार में मैं अब तक जन्नत में नहीं गई बाबा, बाबा मुझे दुनिया ने थोड़े जख्म दिए हैं जो ये जख्म देने पर मुझे आ गए हैं। अरे फातिमा का पहलू भी जख्मी है, कलेजा भी जख्मी है, फातिमा कहाँ कहाँ रोए, किसे किसे रोए, एक बतूल बेटी और इतने जख्म। 5 दिन से तो फातिमा करबला में रो रही है, अजादारो अपने मक्तल से जगह साफ कर रही है, हुसैन के अपने बालों से हुसैन के मक्तल की जगह साफ कर रही है। यहां गिरेगा मेरा बेटा, यहां गिरेगा मेरा अकबर, यहां गिरेगा मेरा अब्बास, यहां गिरेगा मेरा कासिम, यहां गिरेगा मेरा आनो मोहम्मद। अजादारो खुदा के लिए बजादारो जरा सोचो, आज मुहर्रम की 5 तारीख है, आज हम जनाब जैनब के बच्चों का जिक्र करेंगे, आज हम आनो मोहम्मद का तस्करा करेंगे, आज हम आनो मोहम्मद का तस्करा करेंगे। अजादारो कौन आनो मोहम्मद? बस इतना सुन लो कि आनो मोहम्मद पर रोना इसलिए बहुत जरूरी है कि जैनब ने आनो मोहम्मद का पुरसा नहीं लिया, अली की बेटी आनो मोहम्मद पे रोई नहीं। जब 11 मुहर्रम को लुटकर ये काफिला चला और गंजे शहीदों से गुजरा तो हर शहीद की लाश पे वारिस मौजूद था। करबला के गंजे शहीदा में 2 बच्चों के लाशें ऐसे थे जिन पे कोई रोने वाला नहीं था। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है मैंने देखा कि उन बच्चों पे कोई रोने वाला नहीं, तो मैंने पूछा मौला सज्जाद क्या इन बच्चों की माँ मर गई? जदाकल्ला, यही हक है रोने का, क्या इन बच्चों की माँ मर गई? सैयद सज्जाद कहते नहीं भाई, इन बच्चों की माँ मेरी फूफी जैनब हैं, मगर उन्होंने अपने भाई से वादा किया है कि सब रंजो आलम सब्र के मीजा में तुलेंगे, ये बाल तो भैया तेरे लाशे पे खुलेंगे, हुसैन में किसी को नहीं रोऊंगी। अदादारो आज की तारीख मखसूस है जनाब आनो मोहम्मद से जैनब के छोटे छोटे बच्चे इजाजत दी हुसैन ने, लेकर आए हुसैन, माँ ने छोटे छोटे पटके बांधे, छोटे छोटे नीमचे लगाए, सरों पे अमामे बांधे, हुसैन ने ओन को सवार किया, अब्बास ने मोहम्मद को सवार किया, जाफर तैयार के पोते, हैदर करार के नवासे, ले लें अब आप सांस, कहना है मुझे एक जुमला, दिखाना है हुसैन का मौजजा, अगर बर्दाश्त कर सकें आप ये जुमला, हुसैन ने ओन को सवार किया, अब्बास ने मोहम्मद को सवार किया, दोनों रवाना हुए, रास्ते में शेरों के बेटों ने मशवरा किया, भैया हम तो जाफर तैयार के पोते हैं ना,
हम तो हैदर कर्रार के नवासे हैं ना भैया। भैया ऐसा करते हैं, आज तारीखी जंग लड़े, तुम अली की तरह लड़ो, मैं जाफर तैयार की तरह लड़ूं, तुम नाना के जौहर दिखाओ, मैं दादा के जौहर दिखाओ, मैं दाएं तरफ जाता हूं, तुम बाएं तरफ जाना, और भैया जब तक दरिया ना आ जाए मिलेंगे नहीं। जदाकल्ला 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 जदाकल्ला। अदारो फौज में हलचल मची, जैनब के शेर बिगड़ गए, मैमने को मैसरे पे, मैसरे को कलबे लश्कर पे, अलटते पलटते मैदान खाली हो गया, देखा दरिया पर दोनों भाई जाकर खड़े हो गए, फौज आदा में शोर हुआ। मेरी माँ बहने ये जुमला सुने, अल्लाह तुम्हारे बच्चों को सलामत रखे। जब दरिया की ठंडी हवा आई तो अदादारो एक मरतबा दोनों भाइयों ने आपस में एक जुमला कहा, काश सकीना की मश्क ले आते। क्या पुरसा दे रहे हैं आप, क्या पुरसा दे रहे हैं आप, ये है पुरसा। फातिमा जहरा दुआएं दे रही होंगी आपको। अदादारो ये जुमला सुने, काश सकीना की मश्क ले आते। अदादारो इतने में शोर उठा, अरे जैनब के बच्चों ने दरिया पे कब्जा कर लिया। ये आवाज खेमे में पहुंची, सारी सैदानियां इकट्ठा हुई, जैनब के करीब आकर कही, आकर कहती है, शहजादी मुबारक हो, तेरे बच्चों ने दरिया पे कब्जा कर लिया। अली की बेगती कहती है, ए बीबियों मुझे मुबारकबाद ना दो, दुआ करो कहीं मेरे बच्चे पानी ना पी ले। जदाकल्ला जदाकल्ला, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। क्या पुरसा दे रहे, हाथ ना जोड़ो, फिर रोते रहो, बहुत बड़ी कयामत की मंजिल है, कहीं मेरे बच्चे पानी न पी ले। इधर औनो मोहम्मद जख्मों से चूर चूर हुए, मुख्तसर किया मैंने मसाइब को, इधर चूर चूर हुए जख्मों से, घोड़ों से गिरे, अब्बास और हुसैन पहुंचे, जाकर देखा, बस ये जुमला अदादारो एक जुमले के लिए मसाइब पढ़ रहा था। औनो मोहम्मद को हुसैन और गाजी ने जाके देखा, जैनब के दुलारे खून में नहाए हुए इस तरह एड़ियां रगड़ रहे हैं कि पेशानी का खून एड़ियों से बह रहा है। क्या सुन लिया आपने अदादारो, पेशानी का खून अदादारो एड़ियों से बह रहा है। हुसैन पहुंचे, अब्बास पहुंचे, आकर आवाज दी, औनो मोहम्मद, हुसैन आ गया बेटा, अब्बास आ गए बेटे, मेरे नौजवान सुने, छोटे छोटे बच्चों ने अपने खून भरे हाथ उठाए, खून भरे हाथ उठाए, बड़े मामू सलाम, छोटे मामू सलाम, बड़े मामू सलाम, छोटे मामू जान सलाम, फिर आंखों से इशारा किया, मामू जान हमारे करीब हो जाइए। हुसैन ओन पे झुके, मोहम्मद पे अब्बास झुके, दोनों बच्चों के लब हिले, साथ में दोनों के हाथ उठे। अब सुकून से जुमला सुन लेना, ओन के लब हिले, मोहम्मद के लब हिले, दोनों बच्चों ने हाथ उठाए, एक ने हुसैन के सर पे हाथ रखा, एक ने अब्बास के सर पे हाथ रखा, और कहा, मामू जान, अभी तक मौत को इसलिए रोका हुआ था कि आपके सर की कसम खाकर ये गवाही दे दे, अम्मा से कह देना, हम दरिया पे जरूर गए थे मगर हमने पानी नहीं पिया। अम्मा से कह देना, हमने असगर के बगैर, जदाकल्ला, लो मातम करो। हा हा हा, जी भाई, मैं फिर पढ़ रहा हूं। नहीं बेटा, रोक रहे नहीं है भाई, नहीं शाजी, नहीं, दो जुमले, हाँ, रोते रहो, इससे बड़ी मजलिस नहीं हो सकती, मकबूल तरीन मजलिस, मौला तुम्हें सलामत रखे, मौला तुम्हारे आंसुओं को कबूल करे। मामू जान, अच्छा मैं रुक जाता हूँ, तुम दो जुमले सुन लो। मामू जान, अम्मा से कह देना, आपके सर की कसम, हमने सकीना के बगैर पानी नहीं किया, हमने असगर के बगैर पानी नहीं किया। अदादारो इतना कहा, बच्चों का दम निकल गया, हुसैन ने ओन को उठाया, सुन लोगे जुमला, हुसैन ने ओन को उठाया, अब्बास ने मोहम्मद को उठाया, बच्चों की लाशें लेकर जैसे ही दरे खेमा पर हुसैन आए, आकर रुके, आकर आवाज दी, जैनब तेरे बच्चों की बारात आ गई, जैनब तेरे बच्चों की बारात आ गई। अदादारो, हे 18 भाइयों की बहन जैनब, मेरी माँ बहने तेरी गैरत पे कुर्बान, खेमे का पर्दा उठाया नहीं, पर्दा मजबूती से पकड़ के कहती है, भैया उस वक्त तक अंदर नहीं आने दूंगी जब तक ये यकीन न दिला दो इन्होंने पानी तो नहीं पिया।
जदाकल्ला जदाकल्ला जदाकल्ला। अदा दारो दो जुमले और हा हा हा। रोए जाओ, इससे बड़ी मजलिस तो नहीं हो सकती। अदा दारो इससे बड़ा रोना और क्या होगा। हुसैन हुसैन कहते जैनब जैनब जैनब, मैं इमाम बन के कसम खा रहा हूं कि तेरे बच्चे प्यासे हैं। अदादार फिर ये जुमला सुन लो, मैं इमाम बन के कसम खा रहा हूं, आने दे पर्दा उठा दे, तेरे बच्चे प्यासे हैं, सूंघ कर देख ले, तेरे दूध की खुशबू आएगी, पानी की खुशबू नहीं आएगी। इमाम ने जब कसम खाई ना, जैनब ने उठाया पर्दा, औनो मोहम्मद को आने दिया और फिर कहा बीबी अभी पुरसा ना देना, अभी पुरसा ना देना। आवाज दी बेटा अली अकबर इधर आ, अकबर इधर आ, बेटा अली अकबर। अदादारा सुन लो के जुमला, अकबर इधर आ, अकबर आया, अकबर बैठ जा। जैनब ने कहा अकबर जी फूफी अम्मा बेटा बैठ जा, अब्बास जी बहन अब्बास इधर आओ, भैया ओन को तू उठा, मोहम्मद को मैं उठाती हूँ। ओन का लाशा अब्बास ने उठाया, मोहम्मद को जैनब ने उठाया, अकबर के गिर्द चक्कर देना शुरू किए, अकबर के गिर्द चक्कर देना शुरू किए। परवरदिगार मेरा अकबर सलामत रहे, मैंने अपने बच्चे कुर्बान कर दिए। लैला का चाह, लैला